न्यूज़ आगे के साथ। ये। सर, सात दिवस अपल आमरण चलते आज चक्का जाम आंदोलन खासदार साहब पहुंचे अपने मंघार घर अपने मागने प्रमुख जे होते पूर्णपने कैसे मालूम है क्या अमारी मेन माननी थी श जिसका ढकपूटी की वजह से जो नुकसान हुआ जो हमारा जो पूर्व एरिया है हमारा उन हमारी मांगनी ऐसी थी उसके अंदर भी कि हमको दो लाख रुपए देना तो ये सरकार को देने वाली नहीं है दो लाख रुपए आखिर में हम ये तय करें कि भाई जिस तरीके से कोलहापुर की धरती पे जब अनुदान वाटप हुआ वो तो मिलना चाहिए हमारे को या पंजाब की धरती पे तो हमको अनुदान मिलना चाहिए तो हमारे खादर साहब बोले कि भाई मैं जो ना मुख्यमंत्री से मुख्यमंत्री से मिलकर इसका निवारण कर दो बोले खादर साहब हमारे नहीं, नहीं वो कैसा मालूम है क्या अभी सबसे बड़ी हमारी बदकिस्मती की बात है की हमारे जितने भी जो गवर्नमेंट अधिकारी है वो कोई दंगलुर में रहता ही नहीं कोई उन्होंने सोमवार के दिन आते और सुगवा के दिन चले जाते यहाँ से ये चार दिनों में कोई रहता नहीं यहाँ पे हमारे सीएम के घर बाहर है बाकी अधिकारियों का पूरा बाहर है हम बात किसे करेंगे यहाँ पे इसलिए सोमवार के दिन का टाइम दिए अनुपाटी ने हमको वादा करे की सोमवार के दिन पूरे अधिकार बोले अध्यक्ष बातचीत हुई यहाँ पे उसके बाद चर्चा लेके आश्वासन देव देना लेके दे लेना लेके हम तो मुझे रेडी आया था राजू बड़े तल्ला तर आज अपने कोई नौकरी लगने वाले नहीं है हम कोई नौकरी करने वाले नहीं हम करता है हम सोशल कार्यकर्ता है सोशल रहने हम हम सामाजिक कार्यकर्ता है अगर समझो इसके बाद भी अगर ये लोग नहीं करते होंगे ये लेटर है उनके अगर इसके बाद भी नहीं करते होंगे तो हम हमारी जनता मिलके कभी भी जाके उनके ऑफिस में घुस जाते हम ये उल्टे मिलते नौ तुमसे खासदाराजगी बिल्कुल हमारे खासदार के बारे में खासदार साहब मेरे को तीन बार फोन लगाया मेरे को उन्होंने बम्बे गए थे वहाँ पे मुख्यमंत्री को निवेदन देन देने के वास्ते कल पेपर में बाद में भी थी उनकी और उन्होंने आज बम्बे से आए आने के बाद सीधा उन्होंने भी मेरे तो ठहरना था खासदार साहब न ऐसा कुछ भी नहीं है हमारा बिल्कुल हमारे खासदार कभी भी आने को तैयार थे और अभी भी आए और आने वाले दिनों में कभी हमारे साथ में सबसे बड़ी बात यह है देखलूर शहर के अंदर हमारा छोटा भाईवार अभी भी हमारे साथ में है हम सब मिलके हमारी पूरी कंपनी है मित्र मंडल है पूरे के पूरे मिलके हम लोग एक दिल से एक, एक जुटी से काम करने वाले लोग हैं तुम्हें हमारा नोपेशन सात दिवस बसला जिला अध्यक्ष अध्यक्ष खासदा साहब अलम्ब नहीं नहीं बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं आज खासदार साहब आया नुम पदाधिकारी जेवड़े होते उपस्थित होते देखो भैया तुमको भी मालूम है वो बड़े आदमी आने के बाद सब जन ऑटोमेटिक आ जाते हैं वहाँ पे अब हमारे सरकार गरीब आदमी बैठने के बाद हम कौन पूछने वाला है हमारे यहाँ पे हम हमारे गरीब गरीबा मिलकर बैठे हैं यहाँ पे जितना सक्सेस करना था सक्सेस कर रहे हम अब उनकी उनकी अपनी सोच हम क्या करेंगे उसको भी आपकी आचा बदल का नाराजी नहीं नहीं बिल्कुल नहीं है आपण या ठिकाणी पाहू शकता मिनामुद्दीन साहेब सात दिवसापासून अन्न त्याग आंदोलन या ठिकाणी आमरण उपोषण करत होते आणि आज काँग्रेस पक्षाचे खासदार रवींद्र साहेब आल्यानंतर त्यांची पूर्ण मागण्या मार्गी लागण्याच्या या ठिकाणी प्रयत्नाला यशस्वी ठरत आहे आणि ते याच्या अगोदर पण आले तर हे होऊ शकत होतं पण त्यांनी विलंब लावल्यामुळे पण सुद्धा या ठिकाणी त्यांचं कार्य झालं असं ते या ठिकाणी सांगत आहेत आणि खासदार साहेब या ठिकाणी आल्यानंतर त्यांनी आमरण उपोषण मागे घेतलेलं आणि त्यांचे पुढचे मागण्या लवकरात लवकर पूर्ण करतील असं आश्वासन अधिकारी व खासदार साहेब यांनी दिल्याबद्दल त्यांनी आभार मानलेला आणि त्यांना असं वाटते की त्यांनी जे आमरण उपोषण केले हे यशस्वी ठरलेलं आहे सर्व देगलूर जनता त्यांना या ठिकाणी पाठिंबा दिल्यामुळे हा पूर्ण आमरण उपोषणाचा जो आजचा दिवस होता ते यशस्वी ठरला त्याच्यामुळे त्यांनी सर्वांचे आभारसुद्धा मानलेले आहेत कॅमेऱ्या मी साखपडेल यांचे